समस्या से परेशान है तो ये वीडियो आपकी मदद कर समस्या मुख्य रूप से बालों की जड़ों में रोम छिद्रों में होती है। इससे बालों की जड़ों और बालों के रोम से बने रहें कि बाल सामान्य रूप से बढ़ सके। बालों के रोम बालों की जड़ में स्थित होते हैं। हेयर शाफ्ट वे बाल है जिन्हें हम प्रातिनिधिक रूप से बालों को पोषक तत्व प्रदान करता है। ये बालों के रोमों परेशान करता है रिडक्टस की क्रिया के तहत। लेकिन एक बार जब हमारे शरीर में एंड्रोजन बढ़ जाते हैं, बड़ी मात्रा में उच्च शक्ति वाले डाइहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन में परिवर्तित हो जाएगा और उन्हें धीरे धीरे सिकुड़ने का कारण बनता है। एक बार जब बाल चयापचयित हो जाते हैं और मर जाते हैं और झड़ जाते हैं, डाइहाइड्रोटेस्टोरोन को हेयर फॉलिकल किलर के रूप में भी जाना जाता है।